चर्चा। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं दर्शन सिंह दर्शक चर्चा प्रोग्राम लेके हाजिर हाँ। देश नूं आजाद होया तकरीबन 7 दहाके हो चुके ने, शहीदां दे दिहाड़े आउंदे ने, सरकारां मनाउंदियां ने, लीडर लच्छेदार भाषण दिंदे ने, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਆਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਾਕਾਰ ਕੀਤਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਭਾਸ਼ਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜਾ ਸੀ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੁਹਰਾਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਸ਼ਹੀਦ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚਲਾਵਾਂਗੇ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਰੰਗਲਾ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਦੀ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਹੀ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਇਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਉੱਤੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਕਰਨ। ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਚਰਚਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਸ਼ਸ਼ੀਵੀਰ ਜੀ ਐਡਵੋਕੇਟ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਥਿੰਦ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਵਿਨੋਦ ਭਾਰਤੀ ਜੀ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਤੇ ਨਿਰਪੱਖ ਬੁਲਾਰੇ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ, ਟਿੱਪਣੀਕਾਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਕੇਵਲ ਸਿੰਘ ਰਤਲਾ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਸਾਡੀ ਜਦੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਲਈ, ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਸੁਨਹਿਰਾ ਭਵਿੱਖ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਸਾਕਾਰ ਹੋਏ ਨੇ? ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਰਹੀ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਕਿ ਅੱਜ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਵਸਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਅਰੇਂਜ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਹੋਰ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਂਕੜੇ ਹਜ਼ਾਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹਨ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਘੁਲਾਟੀਏ, ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਸੀਗਾ, ਸਰਦਾਰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਰ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੀ ਦੀ, ਦੋ ਫੋਟੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਹਰ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਧੜ ਦੀ ਬਾਜ਼ੀ ਲਾ ਕੇ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਵਾਇਆ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬੀ ਆਰ ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਘੜਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਆਦਰਸ਼ ਸਮਾਜ, ਆਦਰਸ਼ ਦੇਸ਼, ਆਦਰਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀਆਂ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਲੋਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਹ ਲੈ ਸਕਣ ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਲਈ ਮਾਡਲ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂ ਗੁਲਾਮ ਸਮਾਜ ਜਾਂ ਗੁਲਾਮ ਵਿਅਕਤੀ ਭੋਗਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਨਜਾਤ ਪਾਈ ਜਾਵੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੇ 76 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਥਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਕਈ ਪਾਸੇ ਤਰੱਕੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ 1962 ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ
ਗਰੀਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਅਨਾਜ ਵਾਸਤੇ ਕਣਕ ਵੀ ਮੰਗਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀਗੀ। ਖੂਹਾਂ ਦੀ ਜਾਂ ਬਰਸਾਤੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ। ਉਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਚ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨ ਆਇਆ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਈਟ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦੁੱਧ ਦੀ ਪੈਦਾਵਾਰ ਵਧੀ, ਕੱਚੇ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪੱਕੇ ਘਰਾਂ ਵੱਲ ਆ ਗਏ। ਬੜਾ ਕੁਛ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ, ਨਕਸ਼ਾ ਬਹੁਤ ਬਦਲਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਦਰਸ਼ਕ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਖਾਈਆਂ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਡਿੱਗਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸਿਓਂ ਅਸੀਂ ਟਰੈਪ ਵਿੱਚ ਆਈ ਜਾ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਫਸੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਜੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਕਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਸੰਸਾਧਨ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਘੱਟ ਰਹੇ ਆ। ਸਾਡੇ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਲੇਖ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਕਵਿਤਾ ਬਾਰੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਆਪਣੇ ਗਰਭ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆ ਸਾਡਾ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸੁੱਕਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅੰਦਰ ਮਾਰੂਥਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਉੱਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਡੁੱਬਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੜਾ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਪਲਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੋਤਾਹੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਸਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਸਰਕਾਰ, ਸਮਾਜ ਔਰ ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਜਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਇਹ ਸਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਵਿਦਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਹੀ ਦਿਸ਼ਾ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੀ ਕਿੱਥੇ ਕੋਤਾਹੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਵਾਸ ਦਾ ਸੰਤਾਪ ਹੰਢਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੋਬਾਈਲ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਇਸ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਧਰੋਹ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦੇ ਮਾਹਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਹੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਝੋਨੇ ਔਰ ਕਣਕ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਸ਼ਕ ਸਾਹਿਬ ਇੰਨੇ ਬੁਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫਸੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ MSP ਲੱਭਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਡਾਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ, ਸਾਨੂੰ ਹੱਥ ਪੱਲਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਵਸਾ ਰਹੀਆਂ। ਤੋ ਇਹ ਕੁਝ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹਦਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਸੋਚੀਏ ਕਿ ਕੀ ਅਸੀਂ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਉਸ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਸਿਰਜ ਸਕੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਕਿ ਕਿਤੇ ਸਾਡੀ ਦਿਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਦਲ ਗਈ ਹੈ। ਆਓ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸੱਤਾਧਾਰੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਸ਼ਸ਼ੀਵੀਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਰਤਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਉਹ ਅਕਸਰ ਹੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਡ ਮੈਪ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਇਸ ਦਾ ਭਵਿੱਖ ਆਪਾਂ ਵਧੀਆ ਬਣਾਉਣਾ, ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਰੰਗਲੇ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਨੇ? ਸਰ, ਜੋ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਸਟੈਬਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕੀਤਾ, ਚਾਹੇ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਸ ਸਮੇਂ ਉੱਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਫੌਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੋਸਟਲੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਜਰ ਰੋਲ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੀ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਕਸੀਮਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਰੱਖੇ ਹਟੇ ਸੀਗੇ, ਚਾਹੇ ਵਾਈਟ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀਗੀ, ਸੋ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਕਲਿਆ। ਬਟ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮੁੜ ਵਾਪਸ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਦੋਂ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ ਉਸ ਸਮੇਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸੀਗਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਡਰੱਗਸ ਸੀਗਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਚਾਹੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਪਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਸੀਗੀ, ਬੜੇ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਮੈਂਡੇਟ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਅਸੀਂ ਡੇ ਬਾਏ ਡੇ ਅਸੀਂ ਸਟੈਪ ਬਾਏ ਸਟੈਪ ਅਤੇ ਸਿਸਟਮੈਟਿਕ ਵੇ ਨਾਲ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਚਾਹੇ ਹੈਲਥ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਨੂੰ ਬੈਟਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੇ, ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਮੇਨ ਰੇਡ ਦੀ ਹੱਡੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਚੁੱਕਣਾ ਅਤੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ।
असी एजुकेशन सैक्टर के बहुत स्टार्टिंग काम करना शुरू करता, चाहे प्रिंसीपल्स की बाहर ट्रेनिंग होनी स्टार्ट हो गई, बच्चे चंद्रयान की लॉन्चिंग वेखन जा रहे सरकारी स्कूल के, सरकारी स्कूलों के पेरेंट्स टीचर मीटिंग इंट्रोड्यूस कर दी ताकि पेरेंट्स का टीचर का तालमेल बन सके। उस तो बाद नाल ही नाल स्कूल दे जिस तरीके ना कच्चे जिहड़े अध्यापक सीगे उन्हां नूं पक्के करन दी जिहड़ी मुहिम सीगी आम आदमी पार्टी सरकार ने कंप्लीट की, नवे टीचर जिहड़े पेंडिंग सीगे 16,000 दे आसपास वो उहदे विच डिप्लॉय किए। सो आम आदमी पार्टी डे बाय डे क्योंकि चुनौतियां बहुत ज़्यादा ने, चुनौतियों सिस्टमैटिक भी ना निपटिया जा सकता है। रोज़गार के उत्ते भी असीं काम किया, 30,000 दे आसपास असीं रोज़गार बन चुके सीगे। उस तो बाद तुसीं देखोगे कि जिस तरीके नाल असीं नवीं पॉलिसीज लैन वास्ते नवे नवे इन्वेस्टमेंट वास्ते ईवन सरदार भगवंत सिंह मान खुद जाते रहे हैं, मान साहब वाहिद सीएम से जो बार बार इनवैसट पंजाब के प्रोग्राम से कभी कितने कभी कितने जाके इनवाइट करके आते रहे हैं, जिदे करके नवी जी कंपनीज है नवी जी लोग इनवैसटमेंट करने वास्ते पंजाब से रेडी हो गए। दूसरा उस तो बाद देखोगे कि हुण पंजाब शहीदों का सुपना की सीगा, शहीदों का सुपना यह सीगा कि कोई बंदा आजादी इस करके लिती गई क्योंकि उस टाइम उत्ते जो गोरे से गोरिया वालों हिंदुस्तानियों के उत्ते या इंडियन के उत्ते बहुत ज़्यादा ताड़ना की जाती सी, चाहे वह करप्शन सी चाहे टैक्स लगाए जाते हैं, वक् वक् सिस्टम सेगा, गुलामी कोई भी हो चाहे गुलामी सोने के पिंजरे की भी होया नहीं लगती। आजादी के आम आदमी पार्टी जो कॉन्ट्रीब्यूशन जो कह सकते हो जो आम आदमी पार्टी के सुपने जो साकार करने वास्ते कॉन्ट्रीब्यूशन आ, मेन चीज़ हैल्थ उस काम कर रहे हैं, सैकेंड एजुकेशन से काम कर रहे हैं। पंजाब के चुनौतियां हजे भी बहुत पेंडिंग ने, इस कोई दो राय नहीं है, जिन्ना असं 1.5 साल काम किया मैं चैलेंज करता बीतियां किसी भी सरकार ने उन्हें काम नहीं किया होगा, पंजाब बहुत ज़्यादा काम होने वाला पेंडिंग है तो पंजाब सरकार की जिम्मेवारी भी बनती है, असं उस निरंतर काम कर रहे हैं, आने वाले समय के होर वध डिवेलपमेंट पंजाब वेखन मिलेगी। जी थोड़े को फिर भी आ रहे हैं फिर थोड़े होर जिहड़ियां रोड मैप तैयार किया जां योजनावां तैयार ने उस बारे जानकारी लवेंगे। हुण एक ब्रेक का समा हो रहा है, लैने एक ब्रेक। चर्चा ब्रेक तो बाद फिर हाजिर होने हैं। साढ़े जी प्रमुख सियासी धिर है कांग्रेस, अजकल तो वैसे जी है कि कौमी पद्धर से आम आदमी पार्टी तो कांग्रेस इको पेज पर नज़र आ रहे हैं, पर पंजाब दे विच इन्हां पार्टियां विचाले जिहड़ा टकराव हरे बरकरार है। अपना उन्हां कांग्रेस के बुलारे उन्होंने पूछते हैं कि जिहड़ा शशि वीर जी उन्होंने योजनावां दसियां ने जां उन्होंने एक गल किया भी साडा रोड मैप यह है कि असीं पंजाब नूं इस तरीके दे नाल रंगला पंजाब बनावांगे, शहीदां दी सुपनियां दी जिहड़ी हैगी आ ओहदा पंजाब बनावांगे। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੰਭਵ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਹਾਂਜੀ ਦਰਸ਼ਕ ਜੀ, ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਤੇ ਪੈਨਲ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਨਮਸਕਾਰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੋ ਅੱਜ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ जी। बड़े ही जड़ा शहीद ऊधम सिंह जी का इतिहास है वो एक सानू प्रेरणा दिंदा है, क्योंकि शहीद ही कौम का सरमाया होंदे ने। और उन्होंने देखो एक बचपन तो ही बड़िया मुसीबत चलिया, मां बाप तो वांझे हो गए, भरा तो वांझे हो गए, जतीम खाने च पले, उहदे बावजूद भी जड़ा देश भगती का उन्होंने अंदर जज्बा सी वह नहीं घटिया, वो डे बाय डे वधिया। बल्कि 1919 का जिहड़ा जलियांवाले बाग का साका होया उन्हें उस साके ने उन्होंने उपर बड़ा असर किया, और उन्होंने ये महसूस होया भी अज असी जे गुलाम ना होंगे तो शायद यह साका भी ना होंगे। और उन्होंने पंजाब की असमत का पंजाब की जिहड़ी रूह नूं जख्मी करने वाले इंसान का सबक सिखाने लिए इंग्लैंड गए, और उत्थे उन्होंने उन्हों जिस बंदे लिए गए थे उन्हें मिलया, पर दूसरा जिहड़ा असिस्टेंट सी मिलया तो उन्होंने मारिया। और उस तो बाद एक बड़ी वड्डी गल हुई कि अंग्रेज गवर्नमेंट ने उन्होंने एक ऑफर की कि जेकर तुसी क्रिश्चियनिटी अडॉप्ट कर लो तो असीं तुहानूं फांसी की बजाय इहनूं उम्र कैद च कन्वर्ट कर देंगे, सज़ा भी फिर घटा देंगे। पर उन्होंने इस गल नूं मन्नी नहीं, उन्होंने कहा कि मैं दशम पिता श्री गुरु गोबिंद सिंह जी का चलन वाला इंसान हाँ,
और मैं गुरु साहब नूं मंनदा ते मेरा जिहड़ा धर्म है वह बदलिया नहीं जा सकता। ते मैं अपने धर्म लई अपने फर्ज लई अपनी जान नूं बहुता अहमियत नहीं दिंदा। तो यह एक बड़ी वड्डी प्रेरणा दित्ती शहीद ऊधम सिंह जी ने। और साडा तां पंजाब दा इतिहास ही, क्योंकि देश की आजादी में दो स्टेटा ने वध चढ़ के हिस्सा लिता, एक बंगाल ने और दूसरी पंजाब। पंजाब की शहादत जिहड़ियां ने वो अपने आप च एक लसानी शहादत ने। और ऐसा उदाहरण ने साडे पंजाब के शहीदों दियां कि इतिहास बोलन लगी है तो मेरा ख्याल कई दिन ते कई रात कई हफ्ते महीने लग जाए। तो इत्थे जिस वक्त मैनू याद है ज्ञानी जैल सिंह चीफ मिनिस्टर बने पंजाब के कांग्रेस पार्टी वालों। भारती जी आपां ना मौजूदा सरकार दे संदर्भ दे विच गल कर रहे हां कि जिहड़ी मौजूदा सरकार है कि इह शहीदां दे सुपनियां नूं साकार कर सकदी आ, उस नूं जिहड़ा हैगा पंजाब नूं जिहड़े शहीद चाहुंदे सीगे पंजाब दा भविख कहि जा होणा चाहीदा, इसदे दे बच्चे कहि जे चाहीदे आ, ते इत्थे दा कहि जा सिस्टम चाहीदा, कि उस तरह करन दे काबिल है कि नहीं है, सवाल इह है। गल ते ही आ रहा कि ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੰਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ਸ਼ੀ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਕੁਛ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜੋ ਪਿਛੋਕੜ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹਲੂਣਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ ਸਟੈਪ ਬਾਈ ਸਟੈਪ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਵਧੇ। ਜਿਹੜੀ ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਸੀ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲਿਜ਼ਮ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਇਕੁਅਲ ਹੋਵੇ, ਬਰਾਬਰ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਿਆ। ਕਦੀ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਅੜਿਗ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਤੇ ਅੜਿਗ ਰਹੇ ਔਰ ਕਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੀ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮਨਾ ਖੱਟਿਆ, ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਹੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਜੇ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ, ਉਸ ਵਕਤ ਪੰਡਿਤ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਨ ਔਰ ਇੱਥੇ ਮਹਾਰਾਣੀ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਜੋ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਓਪਨਿੰਗ ਕਰਨ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੀ ਬਦਲ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਧਰ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇਹ ਦਿਖਾਇਆ ਔਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਮਹੂਰਤ ਕੀਤਾ, ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਬਣਾਇਆ। ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਹੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਝੋਨੇ ਵੱਲ ਤੇ ਉੱਧਰ ਵੱਧ ਗਏ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਉਹ ਘੱਟ ਗਿਆ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬੜੀ ਗਹਿਰਾਈ ਨਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਸੀਗੀ ਉਸ ਨੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੁਪਨੇ ਸਾਕਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲੱਗੇ। ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਕੀ ਇਸ ਦੇ ਕੋਲ ਓਨੇ ਸੋਰਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਕੀ ਉਸਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨੀਆਂ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸੀਗੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਪੰਜਾਬ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣ ਸਕਦਾ? ਦੇਖੋ ਦਰਸ਼ਨ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਵੇਚਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ 'ਚ ਆਏ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਚੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਰ ਰੋਜ਼ 3-4 ਮੌਤਾਂ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈਨਿੰਗ ਕਰਕੇ ਔਰ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਡੁੱਬਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਕਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਸੋਚ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਟਾਰੂ ਚੱਕ ਵਰਗੇ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ MLA NRI ਦੀ ਕੋਠੀਆਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕਰਦੇ ਹੋਣ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਐਨਐਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਲਿਪਤ ਹੋਣ, ਅੱਜ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦੀ ਵੀ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਵੋਟਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈਣਗੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 16 ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ
डेढ़ साल च एक मेडिकल कॉलेज का नींह पत्थर तो अगर काम ना वध्या हो जे अज कहें कि असी इंडिया अलग लिंगा खोलतिया जिस अद तो वह जो बंद पे जिथे उ डॉक्टर का कोई लेना देना नहीं कोई दवाइया नहीं उ हालात ने जे कहते महिला क्लिनिक खोल के वर्ल्ड क्लास है उन्होंने अपने अपने मुख्यमंत्री दिल्ली की वाइफ उन्होंने अपने न्याणे जोड़े ने अपोलो हॉस्पिटल जाके दाखिल होंगे हूँ बॉडीज जाके दाखिल होंगे हूँ अपना इलाज कराने वास्ते जे एजुकेशन दल करते हैं उन्होंने मैंने ये दस दिन कि इन जे एम एल ए ने बानवे उन्होंने किन के बच्चे उन्होंने में पढ़ते हैं जो सरकारी स्कूल ने किन्ने इन जे अफसर ने उन्होंने अब बच्चे पढ़ाने लग गए हैं ये दस दिन लेकिन सिर्फ गल्लां बातों के सिर्फ अखबारों के इश्तहारों के सरकार जरूर हैगी है जे टीचर की गल करते भर्ती करती उन्होंने टीचर ने तो इन कापियां फूकतियां परसों अग ला के उन्होंने मुजहरा किया भी सानू जो वादा किया गया डेढ़ साल उन्होंने डांगा खाधिया इन्हों अपनी बेपती कराई इन्होंने टैंकियां वो चढ़े जिन्हां बंदी सिंह की गल करके आए थे भी असं रिहा करा उन्होंने फाइलों ने दिल्ली के दफ्तर में रुलदियां फिर सीएम हाउस ऑफिस रुलदियां फिर अज बंदी वो अब चंडीगढ़ के बॉर्डर डांगा खा फोटो ठीक है भुंडू साहब भिंडू साहब थोड़े कोई नैट की प्रॉब्लम चल रही है तो हूँ आप थिंद साहब को जाने अमरजीत थिंद साहब तुसी गल सुनी सारे जो बुलारे की है खास तौर पर भुंडू साहब तो यह कह रहे हैं कि इन्होंने शहीदा के नाम नेचा आम आदमी पार्टी ने ता करके सत्ता दे आई जी भारतीय जनता पार्टी है वो इस सारे जगह आम आदमी पार्टी के जोड़े वादे ने दावे ने उसनों किस तरीके लेंदी है उस दे नाल पंजाब की रंगला बन सकता है बहुत बहुत धन्यवाद मैं समा देने और अज तुसी जो विषय चुनिया है शहीद आजम शहीद ऊधम सिंह जी की श्रद्धांजलि के संबंध के मौके से अब जो शहीदों का पंजाब जो शहीदों का सुपन वाला पंजाब से जरा वो जो अब विषय चुनिया है और इस मुद्दे से बहुत इंपोर्टेंट से क्योंकि अब जो देख रहे थे सुनाम के जो समागम हुए थां थां पंजाब समागम हुए और समागम के साढ़े मानयोग मुख्यमंत्री ने भगवंत मान जी अब जो भाषण दे रहे थे मैनू बड़ी उम्मीद थी कि भाषण देते वक्त तो अब शहीदों को याद कर रहे हैं शहीदों की गल करे कोई शहीदों के नाम के उत्ते कोई वधिया यादगार कोई मैडिकल कॉलेज शुरू करे कोई रिसर्च सेंटर देंगे पंजाब नूं जां पंजाब दे लई कुछ बहुत वड्डा कोई प्रोजेक्ट हो सकता नहीं भी तो पंजाब च हड़ां की मार चल रही आ वो कोई पंजाब दे विच शहीद पंजाब की गल करते अज पंजाब डुबिया होया पंजाब है और इनू मैनू लगता है कोई ना कोई वड्डी राहत जिहड़ी आ जारी करनगे पर वो केवल भाषण के चुटकले तोंबरबाजी और अपने विरोधियों के उत्ते निशाने लाने जिहड़े हैगे तां च कसण के उत्ते ही जिहड़े बिजी आ रहे ना कि उन्होंने पंजाब के किसी हक की कोई गल की सो बड़ी उम्मीद सी सानू पर यह हुण की कहीए इन्हां दी आदत है एक ऐलाना की सरकार है इन्होंने अकाली दल के बुलारे कहे वोटा वेचिया नहीं मैं कहूँगा वोटा वेचिया नहीं शहीदों के नाम से इन्होंने इन्होंने शहीदों के नाम से इस्तेमाल किया कोई उन्होंने क्योंकि पंजाबी जी सा कौम है हमेशा असी देश कौम करन वाली कौम है और इन्होंने उसकी भावनावान बड़ी चंगी तरह समझ के बहुत वधिया तरीके शहीदों को रिप्रजेंट करके इन्होंने वोटा लिया जबकि यह गल कर रहे हैं एजुकेशन दियाँ कहते हैं असं 16,500 जो जो कच्चे अध्यापक से पक्के किए पुलर मैं दसना चाहूँगा तुहाडे जरिए शशि वीर जी कि कल तो परसों तो लैके हूँ तक हज़ार ऐसे टीचर ने ताडे 12,710 अध्यापकों चो जिन्हें जेडे अपने वीडियो बना पा चुके हैं सोशल मीडिया से अज अखबारों से धरने की फोटो लग चुकिया ने तुहाडे जेडे नियुक्ति पत्र तुसीं दित्ते सी उन्होंने साड़ चुके साड़िया कि यह साढ़े ना पंजाब सरकार ने धोखा किया सानू पक्का नहीं साड़ी तनखा वधाई कि यह रंग साडा शहीदां दा सुपनिआं दा पंजाब साडा शहीदां दा सुपनिआं दा पंजाब सी रोजगार मिलन खुशहाल पंजाब होवे सुरक्षित होवे हर एक पंजाबी हर एक देशवासी उस एक सुरक्षा दे नाल तुर सके और तुहाडे इस पंजाब दे विच अज मान साहब दे इस पंजाब दे जो बड़े दुख नाल कहना पै रहा कि पंजाब दे लोग बाहर अपने आप नूं जिहड़े सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे पर जेलां दे विच बैठे गैंगस्टर कह रहे ने कि सानू बठिंडा जेल दे दिओ असीं बठिंडा जेल च सेफ हाँ सो यह तुहाडा रंगला पंजाब यह तुहाडा शहीदां दा पंजाब सो तुसीं सिर्फ शहीदां दे नाम ते जिहड़ियां वोटां दा बतौर लिया पर गल इह हुण अग्गे पंजाब दे तुसीं कर की रहे हो तुसीं कहिंदे सी बिना गिरदावरियां तों असीं जिहड़े हरजाने देवांगे अज महीना हो चुका पंजाब च फसलां डुबियां नूं किसी नूं 1 रुपए दा जाना नहीं दित्ता गया 5 मिंटां च एम एस पी देण दी गल करदे सी अज पूरे पंजाब दे किसान इत्थे ने
जीरा मोर्चा अजे तक फैक्टरी के उत्ते कोई क्लीयर स्टैंड नहीं आया, फैक्टरी फिर खोलन नूं फिरदी है। तुसीं कहिंदे सी असीं 1000 रुपया पर बीबी नूं देवांगे, वह कितने नहीं दिता गया। उस तो बाद तुसीं कहिंदे सी BMW पंजाब च आएगी, वह नहीं आई। इनवैसट पंजाब ते 1000 रुपया की तुसीं ऐड दे दित्ती, अज तक एक इनवैसटमेंट नहीं आई हैगी। तुसीं कहिंदे सी 10 मिनट जिहड़ा है जिद्दां ही आवांगे, तुसीं तुहाडे सुप्रीमो कह के गए कि एक हफ्ते दे विच असीं जिहड़ा सवाल खड़े कीते आ। आपां शशिवीर जी नूं आपां इस दे जवाब लैणे आ। शशिवीर जी, थिन साहब ने बड़े सवाल किए है, भुड्डर साहब ने भी थोड़े सामने बड़े सवाल खड़े किए हैं। खास तौर पर जो आप नशे की गल करते हैं, नशे ने तो साढ़े पंजाब का बहुत बुरा हाल कर दिता है, जबकि नशे जेकर नशा मुक्त होगा पंजाब तो नौजवान ता ही साड़ा पंजाब रंगला हो सकता। तो कदे साढ़े शहीदा ने यह तो सोचा ही नहीं सीगा कि इस तरीके का नौजवान जड़े नशे के गर्क हो जाएंगे। बिल्कुल बड़ा वाजब सवाल चुका है कि जिस तरीके नशे की गल कर रहे हैं। हुण पहला तो एक चीज़ देखने की गल, नशे पंजाब इंट्रोड्यूस कदों हुए, किस कि स्पीड में फैले, किड़ियां सरकारां दे वेले, यह भी लोगों को पता। जिस तरीके हमने भारतीय जनता पार्टी के एक नुमाइंदे गल कर रहे थे, MSP की गल की, दूजी हड़ा की गल की। हुण अज तक पहली गल तो किन्ना कॉन्ट्रीब्यूट कर चुकी है सेंटर गवर्नमेंट, क्योंकि सेंटर गवर्नमेंट जदों की सियासत करने तों इलावा होर कोई काम नहीं कर रही। पंजाब लई हुण तक सेंटर गवर्नमेंट ने किहड़े प्रोजेक्ट्स दित्ते, पंजाब दे किसानां वास्ते की कीता, चार काले कानूनां च फसाउण दी कोशिश कीती, उह तां किसानां ने उस टाइम दे उत्ते उत्थे स्टैंड लिता, तां इहनां दा जिहड़ा चेहरा सीगा बेनकाब होया। हुण गल्लां करन वास्ते सेंटर गवर्नमेंट BJP जिहड़े बुलारे सीगे बहुत वड्डियां वड्डियां गल्लां कर रहे ने, पर पंजाब वास्ते कॉन्ट्रीब्यूशन दस देने इहनां दा। नाल ही साडे गुआंढी सूबा लगदा हिमाचल, उन्होंने इनिशियली 2000 करोड़, क्योंकि सानू बार बार कहते हैं कि तुम एसटीमेट नहीं बना के भेजे हजे तक, गरदावरिया 15 अगस्त तक का टाइम दे दिता है, वह तो कंप्लीट हो जाएगी, नाल दे नाल जिहड़ा भी हड़ा दे विच जिहड़ा भी कंपनसेशन करने वाली है असीं नाल नाल दे देंगे। जिन्हें हुण तक एक्सपायर हुए थे अनफोर्चुनेटली जिहड़ी हड़ा दे विच मौत हुई सी, मैक्सीमम लोगों को पेमेंट जा चुकी है, 4-4 लाख रुपए जो भी CM मान ने कहा सीगा। सो काम कर रहे हैं, गरदावरी कंप्लीट होगी, इमीडिएटली जिहड़े जिहड़े पैसे कंपनसेशन उन्हां नूं रिलीज़ हो जाएगी। पर सवाल इत्थे पैदा होंदा कि भारतीय जनता पार्टी सेंटर दे सरकार है, जिम्मेवारी बढ़ती है, लखा करोड़ों साडे कोल टैक्स लैके जांदे ने, साडा डायरैक्ट इनडायरैक्ट वे ना टैक्स इन्हां दे पहुंच जांदा, वो पैसे कित्थे जा रहे हैं, वो सानू तुसीं कितना वापस कर रहे हो। गुआंढी सूबा सीगा हिमाचल, 2000 करोड़ की इनिशियल मदद मंगी उन्होंने, पुछण भारतीय जनता पार्टी फैक्ट दस दिन किन्ने पैसे हुण तक उन्होंने दे चुके हैं। गल्लां करन तों इलावा होर कुछ भी नहीं है। दूसरा हुण जिहड़े पीरियड की गल करदे ने, इन्होंने जेल की गल की, एक समा ऐसा भी सीगा लोगों ने देखा जदों BJP अकाली दल के समय के जेलों के अंदर रंगारंग प्रोग्राम अखाड़े लगते रहे गीतकारों के, वो इन्हां दी सरकार सी, जो नशा जिस स्पीड में फैलिया वो भी लोगों को पता किन्ने सरकारों में नशा किस स्पीड में फैलिया सीगा। सो काम कर रहे हैं। मैं स्टार्टिंग में एक गल की सी, आम आदमी पार्टी सरकार बनी है, बनते सार बहुत सारी चुनौतियां मिली, चाहे वह ड्रग्स के रूप चा, चाहे वह बेरोजगारी के रूप चा, चाहे जेड़े लोगों वापस मुड़ ली से लिया वाली गल करने वाली। असी आम आदमी पार्टी ने स्टैप बाय स्टैप सिस्टमैटिक वे ने काम करना शुरू किया, भविख सवार जा सके। इस समय एक ब्रेक का समा हो रहा है, लेने एक ब्रेक। चर्चा चर्चा ब्रेक तो बाद फिर हाजिर होने। ये शशिवीर जी जो सरकार के वो कदम चुके जाने जो कह रहे भी असं स्टैप बाय स्टैप कदम चुक रहे हैं, पंजाब का पहले ही ढांचा बड़ा बिगड़िया हुआ, तो खास तौर पर जो भी असी आम आदमी पार्टी के नुमाइंदे गल करते हैं, कल भी साड़ी गलबात चल रही थी तो उदो भी यही कह रहे थे कि जिहड़ी पुरानी सरकार ने उन्होंने जोड़े कंटे बीजे ने उन्होंने चुगना पै रहा है, गड्ढे जोड़े फसे हुए ने वह असी कड़ रहे हैं। तो इधर भुल्लर साहब कह रहे हैं कि उंगल चक रहे हैं, तो खास तौर पर शशिवीर उन्होंने जो कुछ योजनाव कही ने वो दसिया ने उस बारे कुछ कहना चाह रहे हैं। हाँ जी भुल्लर साहब, गल इस तरह है कि मैंने लगता है शशिवीर जी अजे भी 1.5 साल पुराने उच्च बैठे ने, इन्हों शायद ख्याल नहीं है कि सरकार इन्हों की है हूँ, और यह सरकार वो है जिहड़े चुटकियां वाले सीगे, इन्हां दे बड़े सारे लोग जी चुटकियां मार मार कर कहिंदे सीगे, इन्हां दे मुख्यमंत्री साहब भी चुटकियां मारदे सी, वैसे सानूं मौका दो तुसीं, केजरीवाल साहब भी यही कहिंदे सी 4 हफ्तिआं 'च सब कुछ कर दांगे, असीं ड्रग्स खत्म कर दांगे, फलाना खत्म कर दांगे, MSP दे दांगे, लेकिन वह चुटकियां चुटकियां ही रह गईआं। 20,000 करोड़ रुपये जिहड़े माइनिंग 'च कढ़ना चाहुंदे सीगे, अज लुट लुट के सारा पंजाब खा गए ने, और पंजाब दे विच जिहड़ियां नहरां ने टोए पा दे उत्थे, इन्हां ने उन्हां दे जिहड़े दंद सीगे बंद खा गए लोग,
और जेडे कहते एमएसपी देवे मूंगी तो दे देंगे जी कि मूंगी चकी नहीं जेडे कहते अभी सूडी जी गुलाबी सूडी की मार हुई है कपाह और नरमे अं मुआवजा दे देंगे अज तक गुरद्वारियां नहीं बनिया वोदिया जेडे कहते गड़े मार के कणक खराब हो गई वह अभी गुरद्वारियां करा अब तक गुरद्वारियां पूरी नहीं हुई चार चैक वंट के फोटो खिचा के और इश्तहार करोड़ों रुपया दे के उस बाद साढ़े मुख्यमंत्री साहब सौंगे जिड़िया जेलों की यह गल कर रहे हैं उतों की अज इंटरव्यू होंदिया ने छड़ेआम और उसके कोई बयान नहीं होंगे उसके कोई कार्रवाई नहीं होंगी एक सिट बना दी जाती है उस बाद जी सिट हो जाती है उठती हुई उस बाद और जवाबदेही ना तो डी जी पी साहब देंगे ने ना साढ़े जे होम मिनिस्टर साहब ने वो देंगे ने और जेल मंत्री भी अब उ ने अच हालात यह ने कि पंजाब का सरमाया पंजाब का पैसा पंजाब के लोगों का टैक्स जोड़ा है केजरीवाल साहब की चाकरी करने लगा हुआ सारा दिन जोड़ा हैलीकॉप्टर की गल करते हैलीकॉप्टर तो उतरता नहीं अब मुख्यमंत्री साहब समेत राणा बाणा लैके जो दाच मिले वो सारा लैके पूरे हिंदुस्तान का गेड़ा कटते फिरते हैं अब मुख्यमंत्री साहब गिटा तक पानी से खड़े होकर फोटो खिचा लेंगे है अब मुख्यमंत्री साहब जाके भाखड़ा से खड़े होकर कहेंगे नहीं कुछ नहीं हो रहा कोई डोबा नहीं पै रहा तो पंजाब डुबिया तो उन्होंने नजर नहीं आता पता नहीं कहड़ा चश्मा लाया है उन्होंने जो नजर नहीं आता अब उही मुख्यमंत्री साहब जोड़े कहते किलो किलो सोना है सारे कोल अब उन्होंने अपने घर के किलो किलो दो किलो सोना पा के घूमते हैं अब उही मुख्यमंत्री साहब जोड़े गल्ला करते मुर्गी खाने खोलो सिक्योरिटी जोड़े लेंदे ने भी सिक्योरिटी क्यों लई हुई है अब मुख्यमंत्री साहब का सारे हिंदुस्तान के सारे मुख्यमंत्री का बहुत सिक्योरिटी उन्होंने कोल है उन्होंने घर जाने कोल है और पंजाब की सिक्योरिटी जी दिल्ली वाले दिती हुई है यो बदलाव वाली सरकार है जिदा ने शहीदों का ना वेचया और वेच के वोटा लाइं और अज मौजा माण रहे हैं अज अयाची कर रहे हैं अज एनआरएस कोठियां दब रहे हैं कटारू चक वर्ग इन्होंने मंत्री ने अज करप्शन के चार्ज दिल्ली वाले भी अंदर बैठे ने और इन्होंने जिन्हों से इन्होंने आप करप्शन के चार्ज लाए हैं वो इन्हों की मिनिस्ट्री च बैठे ने इन्हों की पार्टी अभी भी मौजूद ने उन्होंने पार्टी चो कढ़िया नहीं गया योजे हालात ने अज सब तो करप्ट सब तो जी क्रिमिनल सरकार जी है वो पंजाब के जी धड़ले जी ड्रग्स भी बेच रही है धड़ले माइनिंग भी कर रही है धड़ले शराब की पॉलिसी के नाम के उत्ते शराब के पैसे भी खा रही है और पंजाब का पैसा बाहर बचा रही है जी एक मिनट एक मेरी गल पूरी होने दो एक मिनट गल पूरी होने दो रंगले पंजाब की गल करते हो डेढ़ साल के गंदला पंजाब बना के रखता इन्हों ने यहोजा हालात पैदा करते हैं जिते पैसा जरा भी सेंटर सरकार को आता है इश्तहारबाजी जरूर लगता है लेकिन लोगों तक नहीं पहुंच रहा 218 करोड़ रुपये जो आया उस मैनू शशिवीर जी दस देना कि जोड़ा कंडक्टर के ड्राइवर मरे ने उन्होंने कितना मुआवजा दिता है जोड़ा कहते सारे चार चार लाख का मुआवजा पहुंचाता है कोई चार ना दस दो जिन्होंने मुआवजा तुम दिता है झूठ ना बोलो मीडिया उत्ते बैठ के चैनल उत्ते बैठ के कोई चार ना दस दो बैठे हुए भारती जी भुल्लर साहब कह रहे हैं कि पंजाब रंगले की थां गंदला पंजाब बन चुका है इस संबंध में जी कांग्रेस सरकार है हूँ तुम कोई इतिहास की गल ना करो जो मौजूदा संदर्भ गल करो जी मौजूदा सरकार इस तरह समय चल रही है उस तो थोड़ी किन्नी कास हैगी है दर्शक जी गल है भी जी मौजूदा सरकार है वो तो एक इश्तहारा की शौकीन सरकार साबित हुई है काम कर लेकिन हर दूसरे तीसरे दिन हर अखबार में सब तो बड़ा पेज जड़ा है वह अखबार की एडवरटाइजमेंट का होंगे आम आदमी पार्टी की सरकार का चाहे वह काम कर चाहे ना कर बारह हजार टीचर कहें अभी पक्के करते हजे कहें जी अं कैडर बाद च बनावे ये इतिहास च पहली बार होया कि भर्ती पहलों की गई है पक्के पहलों किया गया काडर उन्होंने बाद च बनाना काडर कहते इन्हों का एक स्पैशल काडर होगा 4162 टीचर जड़े है वो अपनी अपॉइंटमेंट की वेट कर रहे हैं उन्होंने टैसट हो गया उन्होंने इंटरव्यू हो गई उन्होंने एक सप्लीमेंटरी टैसट होर हो गया हजे तक वो इन्हों की वेट कर रहे हैं फिर ये कहते जी अभी एजुकेशन सिस्टम जोड़ा है वह सुधारता इन्होंने बड़ा व्डा एक क्लेम किया महला क्लीनिक का मैं कहना तुसी पंजाब के जेड़े मर्जी होस्पिटल का ना लो ये साबित कर दें जो उत्थे स्टाफ पूरा डॉक्टर पूरे ने नर्सा पूरी ने कि उत्थे पेशेंट्स नू हर एक ट्रीटमेंट मिलती है बिल्कुल नहीं मिलती जेकर ये मैनू कह भी तुसी किसे होस्पिटल का ना लो तो मैं लै देंगा किसी भी पंजाब के किसी भी होस्पिटल स्टाफ पूरा नहीं है और डींगा मारते हैं वड्डियां वड्डियां और लॉ एंड आर्डर की मेरा ख्याल है अज तक इन्नी वीकेस्ट पोजिशन कभी नहीं हुई जिनी हूँ हुई है और इस करके अज पुलिस का खौफ जड़ा है वो इन्हों की अननेसैसरी इंटरफेरेंस ने
बेगैर जरूरी दखल अंदाजी ने पुलिस का कोप खत्म किया, जिदे करके अज जना खाना जिते मर्जी बढ़ रहा किसी गोली मार देंगे, किसी धी भैन की सड़क से चलना औखा होया हो। अज ये सरकार किस गल डींगा मार दी है कि इस गल लई इन्होंने अपनी पिट पिछे कुर्सी के उपर शहीद भगत सिंह जी की और डॉक्टर अंबेडकर साहब की फोटो लाई हुई है, कॉन्स्टिट्यूशनली कितने खड़े ने। तो इस करके एक गल मैं होर कहनी चाहना, बीजेपी के भी मेरे मित्र बैठे थे, उन्होंने भी बड़िया दसिया गल, लेकिन मैं एक गल इतने इंटीमेट करनी चाहना भी अज तक हिंदुस्तान च इन्नी अनएम्पलॉयमेंट नहीं सी, अज 43% अनएम्पलॉयमेंट है जिड़ी के पिछे कदी नहीं हुई, और जिड़ी कोई भी कितने कट्ठा कटती। ठीक है जी, ठीक है, अपने को सवाल थोड़ा जी अपना डॉक्टर साहब थिन साहब, तुसी जिहड़ा हैगा डेढ़ मिनट दे विच जो भी अपनी पार्टी वालों कहना कह सकते हो। देखो दर्शक जी, मैं सब तो पहला यही गल कहूंगा कि जिवें शशि वीर जी ने कहा कि जेलों के होंदा सी, मैं कहना पर चाहना कि भाई जी तुहाडी डेढ़ सरकार ने जेलों के जन्मदिन दी पार्टियां होनी शुरू करातियां, तुहाडी डेढ़ साल की सरकार ने हिंदुस्तान के सब तो वध जिहड़ा खतरनाक गैंगस्टर सी उहदी इंटरव्यू करवाती, सो उस तो बाद डेढ़ साल की सरकार के जिहड़ा तुसीं रंगला पंजाब बनाउंदे, पंजाब पुलिस डीजीपी नहीं दे सके, और तुसीं गल्लां करदे हो कि असीं पंजाब दे लई केंद्र सरकार हुण तक जिहड़ा है 250 करोड़ दे करीब पैकेज दे चुकी है, थां थां ते पंजाब पुलिस तों वध जिहड़ियां हैगियां सेंटर दीआं कंपनियां जिहड़ियां सीगियां उह हड़ दे विच पीड़त सी उहनां दी मदद दे लई लगियां होईयां सीगियां। जिहड़ी गल करदे हो नौजवानां दा खिलवाड़ कर रहे हो, 29,000 तां तुसीं रोजगार दा पूरे हिंदुस्तान च इश्तिहार देते, 29,000 जिहड़े लोक रोजगार दे जिहड़े असीं पत्तर वंडे गए ने, पर मैं पुछना चाहुंदा कि 29,000 चों केवल 240 तुहाडी एडजस्टमेंट क्यों दित्ती गई, बाकियां नूं क्यों नहीं एडजस्टमेंट दित्ती गई, जिहड़े 28,800 करीब जिन्हां नूं आ उह अज वी बेरोजगार फिर रहे ने, उह सिर्फ इस उम्मीद च ने कि साडी किते एडजस्टमेंट हो जाए, 4 महीने तो बाद हो चुका उहनां नूं एडजस्टमेंट नहीं मिली। कल तुहाडे शशि वीर जी बहुत सारे गंभीर दोष तुहाडी आम आदमी पार्टी थोड़ी सरकार दे उत्ते लग चुके ने, भुल्लर साहब ने तां गंगला पंजाब दी थां कह दिता गंगला पंजाब बन गया, ते तुसीं छेती ते छेती थोड़े टाइम दे विच तो रंगला था मंगला दिख रहा है उन्होंने आपका समा नहीं चेता आ रहा, मैं चैलेंज करता तुम डेढ़ साल आपके किए हुए जो काम ने उन्होंने कंपेयर कर लो साढ़े काम कंपेयर कर लो। दूसरा बीजेपी के प्रवक्ता जो कह रहे हैं 29,000 रोजगार तो दिते नहीं है, अंकड़ा झूठा, मैं चैलेंज करता अंकड़ा प्रूव कर दौ, ऑलरेडी असं रोजगार दे चुके हैं। दूजे पास भारतीय जनता पार्टी और सरकार से जी सेंटर से सरकार बनाई थी 2 करोड़ रोजगार हर साल देने का वादा करके, 20 करोड़ रोजगार बनता 10 साल के किन्ने रोजगार इन्होंने वंडे ने इस टाइम के उत्ते, सब तो वह जी नैशनल लैवल उत्ते बेरोजगारी पीक से चल रही है, बट इन्होंने को कितने भी कंट्रोल नहीं हुई, कोई इन्होंने को जवाबदेह नहीं है। 100 लाख करोड़ के आसपास का कर्जा लै चुके ने नैशनल दे विच स्टेट देश वास्ते, पर इन्होंने काम कोई नहीं किया। दूसरा मेरे सारे जो पोलीटल जो पार्टी के जोड़े है प्रवक्ता ने, मेरी उन्होंने रिक्वेस्ट भी है अगर तुम विरोध करना है विरोध करो डेफिनेटली, क्योंकि इन्होंने शैडो गवर्नमेंट का रोल प्ले करना होंगे, अगर विरोध नहीं करेंगे सरकार चंगे तरीके काम नहीं कर दिया, पर बार बार तुम चैनल के माध्यम से मैं कहना कि मोहल्ला क्लीनिक अद्धे बंद पे ने, दवाई नहीं मिल रही, होस्पिटल बंद पे ने, मैं इन्होंने रिक्वेस्ट करता थोड़े हाथ से मोबाइल है वीडियो बनाओ जनता करो लोगों के ताकि सानू भी पता चल सके कितने कोई कमी पेशी हैगी है। सिर्फ विरोध वास्ते विरोध करना कितने हर मोहल्ला क्लीनिक प्रोपरली काम कर रहा है, मेडिसिन अवेलेबल हो रही है, लोग उतों से खुश ने, पर सिर्फ चैनल के उत्ते स्कोर करने वास्ते हर बारी कह देंगे मोहल्ला क्लीनिक बंद है दवाई नहीं मिल रही। मैं इन्होंने रिक्वेस्ट करता वीडियो बनाओ, वीडियो बना के जनता करो, एक चंगे विरोधी धिर का रोल अदा करो जी। ठीक है जी, जी शशि वीर जी ने यह गल कह दी है कि जिहड़ियां विरोधी धिर ने वह उसारू ढंग दे नाल जिहड़े हैगे सियासत करन विरोध कर, हुण तक तुसीं सारी गलबात सुनी है, उस तों बाद तुसीं किस निचोड़ दे उत्ते आउंदे रहे हो कि जिहड़ी मौजूदा सरकार है यह पंजाब दा कुछ भविख सवार सकदी है कि नहीं सकदी है जी। रतला जी, दर्शक साहब देखो हर एक राजनीतिक पार्टी के बुलारे जिहड़े चैनल ते आउंदे आ उन्हां दा एक एजेंडा हुंदा है, उन्हां ने उस एजेंडे तहत ही गल करनी हुंदी है, पर अज दा जिहड़ा विशा सी ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਏਜੰਡਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਗੱਲ ਕਰਦੇ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਬੁਲਾਰੇ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਣਦਾ RDF ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਕਿਆ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਨ,
नंबर दो पुरानिया सरकारां दा हुण आपां होका ज्यादा ना ही देईए ते चंगी गल है। आम आदमी पार्टी सरकार ए भी दसे लोकां नूं कि इन्हां ने जो कुछ किया बहुत चंगा किया, कुछ जड़िया गया अध्यापक उन्हां दीआं तनखावां वधाईआं, पर पंजाब दे सिर करजा किन्ना होर चाढ़ दिता। पंजाब दे ला एंड ऑर्डर दे विच हाले भी आम बंदे दी जिहड़ी सुरक्षा दी भावना ओह घट है। ये वी आई पी कल्चर जिहड़ा इन्हां ने मंत्रियां नूं जां होर लोकां नूं ज्यादा सिक्योरिटी दित्ती है उन्हां चों घटा के थाणियां दे विच ज्यादा तो ज्यादा लोकां नूं जिहड़ा हैगा ओह कंस्टेबल जिहड़े आ प्रोवाइड करन। और सब तों इंपोर्टेंट गल ਉਹ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪ੍ਰਵਾਸ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਦਾ ਕਰਕੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੀ ਇਨਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਕਰਕੇ, ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੱਚੇ ਬਾਹਰ ਭੇਜਦੇ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਇਕੱਲੇ ਔਲਾਦਾਂ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਰਿਹਾ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖਿਆ ਬ੍ਰੇਨ ਡਰੇਨ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪੈਸੇ ਦਾ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਡਰੇਨ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਇਹਨਾਂ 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 ਗੱਲਾਂ ਵੱਲ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੂਬੇ ਦਾ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚਮੁੱਚ ਬ੍ਰੇਨ ਡਰੇਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਸ਼ੇੜੀ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਚਿੱਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਿੰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਸ਼ੀ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀਆਂ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਰੋਡ ਮੈਪ ਦੱਸਿਆ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਰਗਲਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰੇਨ ਡਰੇਨ ਰੁਕਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਹੀ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਮੌਕੇ ਸੀਗੇ। ਰਤਨਾ ਸਾਹਿਬ, ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ, ਭਾਰਤੀ ਸਾਹਿਬ, ਥਿਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸ਼ਸ਼ੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਚਰਚਾ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਤੇ ਅੱਗੇ ਇਸ ਚਰਚਾ ਨੂੰ ਖੁੰਡ ਚਰਚਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਵਿਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਆਗਿਆ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਚਰਚਾ